નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ એજ્યુકેશન માં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 11 વિષય હિન્દી ચેપ્ટર 13 ના સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું તો જો તમે ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરી દો જેથી તમામ વિષયની માહિતી તમને મળતી રહે તો ચાલો શરૂ કરીએ ચેપ્ટર 13 કદમ મૂલાકર ચલના હોગા प्रश्न एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए प्रश्न एक कवि किस में चलने की बात करता है जिसका उत्तर आएगा पलने की प्रश्न बे सब कुछ न्योछावर करके कुछ न मांगना कैसा गुण है जिसका उत्तर आएगा सब कुछ न्योछावर करके पूछना मांगना पावस गुण है प्रश्न हमें दूसरों के लिए क्या अर्पण करना होगा जिसका उत्तर आएगा हमें दूसरों के लिए तन मन अर्पण करना होगा चौथो प्रश्न कवि ने मनोरथों को कैसा मानने के लिए कहा है બાદ ઓપન બટન પર ક્લિક કરો ત્યારબાદ અહીં તમારો મોબાઈલ નંબર એન્ટર કરીને સેન્ડ ઓટીપી પર ક્લિક કરો એટલે ચાર અંક ઓટીપી આવશે તેને એન્ટર કરો એટલે લોગ ઇન થઈ જશો ત્યારબાદ આ પ્રકારનું પેજ ઓપન થશે અહીંથી તમને ગુજરાત સરકાર દ્વારા પ્રકાશિત એકમ કસોટીના પેપર સોલ્યુશન તદુપરાંત અહીંથી બોર્ડ દ્વારા પ્રકાશિત પેપરના તમામ સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે એ ઉપરાંત યુટ્યુબ વિડીયોઝમાં જતા જે તે ધોરણના પ્રકરણ વાઇઝ સોલ્યુશન જેમાં પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આ રીતે તમામ વિષયની માહિતી તમને અહીંથી મળતી રહેશે તો આ માહિતી તમારા મિત્રો કે સગા સંબંધીઓ સાથે શેર કરો तो चलो अगल बधिये प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए प्रश्न एक प्रलय प्रलय की घोर घटाओं का क्या अर्थ है जिसका उत्तर आएगा प्रलय की घोर घटाओं का अर्थ है ऐसा भयंकर वातावरण जिसमें आगे बढ़ना मुश्किल लगता हो प्रश्न बे हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए क्या करना होगा जिसका उत्तर रहेगा हमें पीड़ाओं से मुक्ति पाने के लिए हमें साहस और बहादुरी के साथ जीने के लिए तैयार होना पड़ेगा प्रश्न त्र क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कवि क्या तात्पर्य है जिसका उत्तर आएगा क्षणिक जीत या दीर्घ हार से कवि का तात्पर्य है कि हमें न मामूली जीत से खुश होना है और न लंबे समय तक हारने पर आशा तथा धैर्य गवाना है। प्रश्न यात्री का क्या है जिसका उत्तर आएगा यात्री का अपना सब कुछ करने की भावना से प्रगति पथ पर निरंतर आगे बढ़ना है पांचवा प्रश्न परोपकार के लिए हमें जीवन को कहा गलाना जलाना होगा जिसका उत्तर आएगा परोपकार के लिए हमें जीवन को वहां गलाना जलाना होगा जहाँ जीवन की सैकड़ों आहुतिया दी जा रही है प्रश्न त्र निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक पाओ के तले अंगारे का अर्थ बताइए उत्तर आएगा कोई बड़ा काम करने के लिए नाको चने चबाने पड़ते हैं मार्ग में अनेक अड़चने और बाधाएं आती है इनका सामना करने के लिए मनुष्य को तरह तरह के कष्ट उठाने पड़ते हैं पाओ के तले अंगारे का अर्थ कार्य सिद्ध करने के लिए जाने वाले इन्हीं अथक प्रयासों और कष्टों से है बीजो प्रश्न कवि अरमानों के बारे में क्या कहते हैं इसका उत्तर आएगा मनुष्य के कई तरह के अरमान होते हैं। वह जीवन में बहुत कुछ करना और पाना चाहता है पर हम सबको साथ लेकर उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होंगे तो हमारे सामने सामूहिक हित की बात होगी इस महान कार्य की पूर्ति के लिए हमें व्यक्तिगत अरमानों को सार्वजनिक अरमानों में विलीन कर देना होगा अर्थात को त्याग देना होगा कवि प्रगति के बारे में क्या कहते हैं हैं जिसका उत्तर आएगा कहते कि इसके लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए हमें कभी इस बात पर ध्यान नहीं देना चाहिए कि उसकी शुरुआत कब करनी चाहिए और वह कब समाप्त होगी इसके लिए यह चिंता नहीं करनी चाहिए कि उसमें कितनी मेहनत करनी पड़ेगी प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच छह वाक्यों में लिखिए पहलो प्रश्न कवि कदम मिलाकर चढ़ने के लिए क्यों कहते हैं जिसका उत्तर आएगा हमारे देश में अनेक भिन्नताएं हैं, अनेक राजनीतिक दल हैं। सबके अपने अपने विचार हैं, लेकिन देश की उन्नति करनी है तो इन भिन्नताओं को भूलना होगा सबको एक होकर देश के बारे में सोचना होगा जब तक एकता की भावना नहीं होगी तब तक हम एक साथ लक्ष्य की ओर नहीं बढ़ सकेंगे इसलिए कवि देशवासियों को कदम मिलाकर चलने के लिए कहते हैं बीजो प्रश्न पावस बनकर ढलना होगा आशय स्पष्ट कीजिए जिसका उत्तर आएगा पावस प्रकृति का परोपकारशीलता का रूप है बादल सबका भला करने की भावना से बरसते हैं पावस का उदाहरण देने में कवि का आशय देश के युवकों को बादल की तरह बनने का संदेश देना है कवि चाहते हैं कि हमारे युवक अपने स्वार्थ भूलकर देश के पीड़ितों की पीड़ा दूर करने में लग जाए वे बिना किसी आकांक्षा के अपने जीवन को देश पर न्योछावर कर दे तीजो प्रश्न कदम मिलाकर चलना होगा काव्य में व्यक्त राष्ट्र प्रेम का वर्णन कीजिए जिसका उत्तर आएगा कवि को अपने राष्ट्र से गहरा प्रेम है उसकी प्रबल इच्छा है कि किसी भी तरह उस देश की उन्नति हो उसके देशवासी आगे बढ़े भले इसके लिए कितने भी बलिदान देने पड़े हम गंडीली राह पर चलने से न दबराए हम अपनी व्यक्तिगत इच्छाओं को महत्व न देकर केवल अपने राष्ट्र के विकास की बात सोचे इस प्रकार कदम मिलाकर चलना होगा काव्य में राष्ट्र प्रेम की सुंदर अभिव्यक्ति हुई है चौथो प्रश्न कदम मिला कर चलने में कौन सी कठिनाइयां झेलनी पड़ती है जिसका उत्तर आएगा कदम मिलाकर चलने में प्रलय की सो घोर घोटाओ में आगे बढ़ना पड़ता है पाव के नीचे तेज धूप अंगारों की तरह लगती है पहाड़ जैसी विपत्तियों का सामना करना पड़ता है अपने मान सम्मान का भेद भूलना पड़ता है घोर दृणा और पवित्र प्रेम का अंतर विस्मृत करना पड़ता है और अरमानों की कुर्बानी देनी पड़ती है इस प्रकार कदम मिलाकर चलने में तरह तरह की कठिनाइयां झेलनी पड़ती है थैंक यू